समले आशा कर आपण मैंने समस्ते बहुत भरे थे आम स्वागत कर मोर यूट्यूब चैनल रश्मि डेली ब्लॉग्स के चलो आज वीडियोटा स्टार्ट करमा। तो हजबैंड रे कलर पेंट करूछन बॉक्स मान को कलर पेंट कर रिपेयरिंग करा बॉक्स मान को बिहा सीजन मैंने आसला न कि बोले सब बॉक्स मैंने भड़ारे नेसन तो सेटा के आम फिर रिपेयरिंग कर कलर मैंने फेट होता बॉक्स रो तो रिपेयरिंग कर चुंगा मैंने फिर नुआटा 3-4 साल घिनी बेले सेटा के भी कलर करा तो चलन देखमा काम चलिए पेंटिंग हुई सब पेंटिंग चुंगा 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 मन को ना लेखा बोल से लिखबो हेंदा ही लेखो धीरे धीरे लेखो ना हर बरो आना हला एटा बड़ कोली बोली गला एटा ठीक करवा दरो बोलो मुल्लु को दिले मु भल से करबो बोली एटा ठीक मिस्टेक हला तागर मन के ना गला बेल लागु जे हेतिले कहू जन एटा डेमो कोली जे भल ना हला नंबर भल कर लेखो ना अलगा साउंड सेट वाले को नहीं कॉल जो तो बॉक्स भी एटा ये आउटरो ना एटा इतरे तो बिल्कुल ना लगा है इतरे हम ओटा मन को भी आउटपुट के हो काम एटा देखो खाना बॉक्स कलर कला फिर देखा हमके एटा चली बेस्ट चारिटी चार्टा करवार अच्छे देखो चार्टा अच्छे चार्टा ना लिखा है चार्टा करवार अच्छे चारिटा ही सारा पर देखा केन्दा केन्दा आराम से लिखो धीरे धीरे हो बराबर बॉक्स मन को ना लिखे आगे देखमा पछे बॉक्स मन को कलर कला देखमा ए काथी जन से घर रही साइड साइड के फिरटा लिखावार अछि एटा लिखावार अछि साउंड रो एडवर्टाइजमेंट गुटे दम इनु टे जना नहीं पड़वार बाकी डबल सुखी सारा पर डबल कले जना पड़वा व्हाइट कलर थिला लगुच ना नहीं न थ्री फोर है बा 3-2 के अंदर अच्छा स्वर कर जो मिस्टेक करो ना लगा साउंड वाला निकला मेरा सुखी साला पर फिर थोड़ा कला ना फल लागो नहीं
ଭଲ ଲାଗୁଛି। ନୂଆ ଷ୍ଟିଲ୍ ହେତି ଲାଗି ଏନ୍ତା ହେଉଛି ନା ଟିକେ ଆଉ ଟିକେ ଛାଡ଼ି ଛାଡ଼ି କର। तो आज भिडियो एतकी थिला फ्रेंड्स, देखा है नेक्स्ट वीडियो ना। बाय।